फांसी मारेंगे। ये आप लोग क्या कर दीजिए। और ये महिला सब जो हम संगठन है, ये महिला संगठन हम दिन रात हम भी इसी में लगे रहते हैं। हर एक में कहीं आज फोन आता है, कहीं वहाँ फोन। हम रात दिन प्रयास करते रहते हैं कि लोगों की मदद हो जाए, लोगों की सुरक्षा हो जाए। हमारे अगर एक महिला के साथ अत्याचार होता है, ये बता रही है दीदी, एक महिला के साथ अत्याचार हो सकता है तो समझ लेना सब महिलाओं का नंगा हो गई। अगर जो मणिपुर में हादसा हुआ, एक महिला को नंगा घुमाएगा तो समझ लीजिए हमारे साथ भी वही हुआ। क्योंकि ये मान सम्मान स्वाभिमान की बात रह गई। जब उनकी इज्जत लूट गई तो समझ लो हमारी भी इज्जत लूट गई। हम किसी के लायक नहीं बचे। इस समाज हमको इतना गंदा कर दिया कि हमको नंगा घुमा दिया। ये सरकार ने हमारे साथ इतना गंदा काम किया, जिसको हमने वोट दिया वो हमको नंगा घुमा दिया। इतना ध्यान में रखना मेरी बहनों कि आज तक यही कि वोट उसी को देना जो हमारे लिए काम करे। जो महिलाओं के अगर हम थाने पे जाते हैं तो हमारी एफआईआर नहीं लिखी जाती। हम अपनी सही बात को कहीं भी नहीं कह पाते, न तो घर में, न तो परिवार में, न तो समाज में। कहीं कह पाते हैं का? नहीं। इसलिए हम चाहते हैं कि इस संगठन में आप जुड़िएगा और हमारा साथ दीजिएगा। हम जमीन तक नहीं, हम अपने बच्चों के लिए सारा भविष्य बदल देंगे। हम पढ़ाई की भी व्यवस्था करने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन हमारी महिलाएं अगर 10-20 रुपए दे देते पैसा ले रही हैं, चंदा ले। ये चंदा नहीं है, इस संगठन में जुड़ने का काम है। संगठन में हमारा आदमी मुर्गा खा